हाय गाइस, फिर से स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से ये जो ट्यूब लाइट है दोस्तों, इसी को आज हम लोग रिपेयर करना सीखेंगे। देखिए ये सीरीज का जो लीड है ये हमारा है, इसको हम इसमें इन करेंगे। देखिए दोस्तों, इन करने के बाद कोई भी रिस्पांस नहीं आ रहा। देखिए लाइट जल भी रहा है और इसमें लगाने से कोई रिस्पांस नहीं आ रहा है, यानी पूरी तरह से जो लाइट है बिल्कुल ही डेड हो चुका है दोस्तों। तो हमको क्या करना पड़ेगा, फटाफट से इसको ओपन करना पड़ेगा। तो ओपन करने के लिए नॉर्मली क्या करेंगे दोस्तों, इस साइड से देख सकते हैं ये कनेक्टर है, इसको जो हल्का सा पुश करेंगे तो ये अंदर जाएगा और ये क्या होगा, बहुत ही आसानी से खुल जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों, खुल गया। एक साइड का इधर से निकल चुका है और इस साइड का भी इसी तरह से हम करके खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, तो यह भी हमारा खुल गया है दोस्तों। ये दोनों कनेक्टर जो हैं खुल चुके हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, यह जो इस पे लगा हुआ है ऊपर का डीओवी डिफ्यूजर बोला जाता है, इसको हल्का सा चाहे खींचे या फिर धकेलिए तो ये बाहर निकल जाएगा दोस्तों। और देखिए ऊपर का ये जो स्ट्रीट लाइट है, देख सकते हैं आप लोग, ये बिल्कुल ही नहीं खराब हुआ है। ये जो लाइट है ये नहीं खराब हुआ है, इसमें कोई भी प्रकार कहीं से बर्न नहीं हुआ, कहीं जला वाला नहीं है दोस्तों, ये सही है। तो हम इसको कैसे सही चेक करेंगे सही है कि खराब है दोस्तों, तो हम इसको यूनिवर्सल एलईडी टेस्टर की मदद से एक बार चेक कर लेते हैं क्या ये जो लाइट इसमें लगा हुआ है वो सही है या नहीं दोस्तों। तो उसके पहले हमको क्या करना पड़ेगा, ये देखिए दोस्तों, मैं बता दूं, इस साइड से हम एक पॉइंट को छोड़ाएंगे दोस्तों। दोनों ओर से किसी भी एक साइड के पॉइंट को छोड़ाना पड़ेगा, तभी जो है हमारा यूनिवर्सल एलईडी टेस्टर वर्क करेगा। देखिए ये निकल चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें इन करेंगे होल्डर में। देखिए ये सीरीज होल्डर है और ये देखिए दोनों इसका लीड है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं पॉजिटिव और निगेटिव है। तो एक टर्मिनल को हम क्या करेंगे, यहाँ पर टच करेंगे, देख सकते हैं कनेक्टर के इस साइड पर, और दूसरे वाले को हम ये जहाँ तक जा रहा है वहाँ तक टच करेंगे दोस्तों। देखिए यहाँ पर कर दिए। उसके बाद हम यहाँ पर करेंगे, ये देखिए नहीं जल रहा है, यानी पॉजिटिव निगेटिव का डिफरेंस है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम टच करके यहाँ लगाना, जल गया दोस्तों। इसी तरह से हम और आगे इसको करेंगे तो देखिए इतना जल गया, इतना जल रहा है दोस्तों। यह भी जल रहा है, यह वाला भी जल रहा है और इसके साथ साथ यह भी जल रहा है। ध्यान से आप लोग देख ही पा रहे हैं दोस्तों। हम क्या करेंगे, हल्का सा इधर इसको करेंगे, आधा जल रहा था, आधा के बाद फिर हम यहाँ पर बीच में कहीं कनेक्ट कर लेंगे और इधर इसको देखेंगे दोस्तों। देखिए इतना जल गया, यानी फिर उसको हम पूरा नहीं दिखा पा रहे हैं, इसीलिए हल्का आधा आधा दिखा रहे हैं दोस्तों, ताकि आपको यकीन हो जाए कि हाँ ये जो एलईडी है सही है दोस्तों। देखिए यहाँ से फिर यहाँ पर हम टच करेंगे तो देखिए दोस्तों ये जल गया, यानी ये जो एलईडी इसमें लगा हुआ है दोस्तों, एलईडी पीसीबी, वो बिल्कुल ही सही है, वो ख़राब नहीं है दोस्तों। तो इस तरह से हम यूनिवर्सल एलईडी टेस्टर से मदद से चेक किए हैं। अगर आपको सीखना है कि यूनिवर्सल एलईडी टेस्टर कैसे बनता है, तो आप लोग टेक्निकल बॉय अनूप यूट्यूब चैनल में जा करके यूनिवर्सल एलईडी टेस्टर को सर्च करें, ये तुरंत आपको मिल जाएगा दोस्तों। वहाँ पर पूरा फुल वीडियो है और ये बहुत ही हेल्पफुल रहता है दोस्तों। हम लोगों को किसी प्रकार का एलईडी बल्ब रिपेयर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा सहयोग होता है दोस्तों, क्योंकि डायरेक्टली चेक हो जाता है कि हमारा एलईडी पीसीबी सही है कि नहीं दोस्तों। उसके द्वारा आप दोस्तों 3.3 वोल्ट की एलईडी को भी आप चेक कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं। देखिए हम इसको बाहर निकाल दिए हैं, अंदर का जो सर्किट ड्राइवर है उसी में इसमें दिक्कत है दोस्तों। देख सकते हैं हम इसके सर्किट को बाहर निकाल दिए हैं और एक्स्ट्रा पार्ट को अलग कर देते हैं। देखिए कंपनी का फिटिंग है, कितना अच्छी तरह से ये फिटिंग हुआ है दोस्तों। देख सकते हैं इतना वायर है। तो हम क्या करेंगे, ऊपर का ये जो कवर है इसको निकाल लेते हैं, क्योंकि कवर की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए दोस्तों, अंदर कुछ इस प्रकार का ब्लैक ब्लैक सब बना हुआ है, यानी अंदर इसमें कुछ फॉल्ट जरूर हुआ है दोस्तों। तो हम लोग देख सकते हैं क्या दिक्कत हुआ है इसमें। देखिए खोलते ही हमको तुरंत मिल गया इसका फॉल्ट क्या हुआ दोस्तों। देखिए यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है, देखिए हल्का सा ये फटा हुआ रेजिस्टेंस आप लोग देख पा रहे होंगे, मैं जूम करके दिखा दूँ। देखिए ये हल्का सा फटा हुआ है और ये जो एमओबी लगा हुआ है देखिए यह भी फट चुका है। ये कैसे फटता है मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब हाई करंट हो जाता है घर में, अचानक वोल्टेज बढ़ जाता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, ये ब्लास्ट कर जाता है। देखिए ये दोनों लगा हुआ है, एक टर्मिनल पर ये लगा फ्यूजेबल रेजिस्टेंस और दूसरा ये क्या एमओबी क्या है, ये सर्किट ब्रेकर का काम करता है दोस्तों। देखिए ये दोनों टर्मिनल पर लगा रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, एक प्रिंट यहाँ से जा रहा है और इसके थ्रू हो करके डायोड रेजिस्टेंस के द्वारा यहाँ से आकर के ये जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है, इसके एक टर्मिनल में जा करके देख पा रहे हैं आप लोग पास से, यहाँ से इसमें जा रहा है करंट, उसके बाद से इस तरह से होते हुए ब्रिज रेक्टिफायर के टर्मिनल में गया और यहाँ पर आ गया। दूसरा यहाँ से डायरेक्ट ब्रिज रेक्टिफायर में गया और यहाँ पर हमको मिल गया और यही ब्लास्ट हुआ है। देखिए इसका एक टर्मिनल यहाँ पर है और यहाँ पर ही। जब ये दोनों आपस में जब ये ब्लास्ट कर जाएगा दोस्तों, तो ये सर्किट को ब्लॉक कर देगा, यानी इधर से करंट को इधर जाने ही नहीं देगा और ये सर्किट हमारा सुरक्षित हो जाता है, इसीलिए ये लगाया जाता है। इसको अगर आप लोग निकाल करके यूज करेंगे तो ये तुरंत यूज़ में आ जाएगा।
लगाना जरूरी है दोस्तों, तो इसीलिए इसको लगाया जाता है। चलिए हम लोग फटाफट से इसको क्या करते हैं, रिमूव कर लेते हैं। और देखिए दोस्तों, रिमूव करने के लिए क्या करेंगे, जो सोल्डरिंग हमारा है इसको इसी तरह से लगाएंगे, तो देखिए ये हीट होकर के आराम से बाहर निकल जाएगा। देख पा रहे हैं दोस्तों। बस अगर आपको एक अच्छा इलेक्ट्रीशियन बनना है दोस्तों, अच्छा इंजीनियर बनना है, तो आप लोग मुझे फॉलो कर लें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा लें दोस्तों। मैं आप लोगों को हमेशा इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ यूट्यूब पर, आप लोगों को सिखाता रहता हूँ। तो देखिए हम इसके रेजिस्टेंस को भी निकाल लेंगे, क्योंकि रेजिस्टेंस भी मेरा ख़राब है, तो हम यहाँ से इसके रेजिस्टेंस को भी उखाड़ लिए हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसके रेजिस्टेंस और ये जो एमओवी ख़राब हुआ था इसको हमने निकाल लिया है। और हम इसके नंबर को बता देते हैं। रेजिस्टेंस का जो नंबर है दोस्तों 5 ओम है, 5 ओम, किलो ओम नहीं, 5 ओम है। और ये जो एमओबी लगा हुआ, हम इसके नंबर को आपको दिखा पा रहे हैं दोस्तों, इतना आप लोग देख सकते हैं, V51 के आप लोग देख पा रहे हैं। इसी नंबर का हमको लगाना है दोस्तों। तो हम इसको फटाफट से इस नंबर के एमओबी और रेजिस्टेंस को ले लेते हैं। हम देख सकते हैं, देखिए इतना हम रखते हैं, इसमें से एक एमओबी को निकाल लेंगे। देखिए ये ग्रीन कलर की एमओबी है, यह भी लगाएंगे तो वर्क करेगा। और देखिए मेरे पास ये पड़ा हुआ है दोस्तों, इसको हम ले लेते हैं। और एक रेजिस्टेंस को देखिए, इसी वाला, यही वाला रेजिस्टेंस सेम मेरे पास है यहाँ पर, तो हम इस वाले रेजिस्टेंस को ले लेते हैं दोस्तों। इसको ले लेंगे। तो देखिए हमने इसी रेजिस्टेंस को लिया है, अंदर से निकाला, ये रेजिस्टेंस हमारा सही है। देख सकते हैं दोस्तों, मेरा हाथ में भी चोट लगा हुआ है, बट मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए, इतना कर रहा हूँ। तो प्लीज़ आप लोग यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें। थोड़ा दिक्कत हो रहा है दोस्तों, बट मैं क्या करूँ। देखिए ये वाला जो रेजिस्टेंस है बिल्कुल ही ख़राब है, तो इसको मैं फेंक दे रहा हूँ। और सबसे पहले तो हम रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर लेते हैं। देखिए रेजिस्टेंस को लगाना है, तो जहाँ से हमने निकाला था वहीं पर इसको रेजिस्टेंस को लगा लेंगे। देखिए इसी टर्मिनल में हम निकाले थे, तो यहीं पर हम रेजिस्टेंस को इन कर लेते हैं दोस्तों। देखिए अब यहाँ पर हम सोल्डरिंग को लगा देंगे, तो ये बिल्कुल ही अच्छी तरह से लग जाएगा। देख पा रहे हैं दोस्तों, तो इधर से इसका सोल्डरिंग हो गया। अगर उतने नंबर का एमओबी नहीं आपको मिलता है दोस्तों, तो कोई बात नहीं है, आप लोग के पास जितनी नंबर का एमओबी है वो लगा दे। बस क्या होना चाहिए, उससे कम या बेसी थोड़ा सा होना चाहिए, ज़्यादा नहीं। और इसमें कोई पॉजिटिव और निगेटिव मायने नहीं रखता, आप चाहे जिधर से भी किसी भी तरफ का कनेक्शन कर सकते हैं। देखिए उल्टा चाहे सीधा, आप चाहे जिधर से आपको इच्छा करे उधर से एमओबी का कनेक्शन कर सकते हैं। सर्किट में तो दो ही चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, एक रेजिस्टेंस और एक एमओवी। इन दोनों का कनेक्शन आप अपने मन चाहा जिधर से मन करे उधर से कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं होता है दोस्तों। देखिए एमओवी भी कनेक्ट हो चुका है, तो आप लोग देख ही पा रहे हैं सही हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक बार इसमें सप्लाई को दे करके देख लेते हैं क्या ये सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो हम सीरीज से इसको एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए सीरीज से हम यहाँ पर सप्लाई देंगे, हल्का सा स्पार्किंग हुआ है, यानी इसमें चार्जिंग चला गया है दोस्तों। अब हम इसको एक बार डिस्चार्ज करके देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, देख सकते हैं कितना तेज स्पार्क किया है, यानी ये जो सर्किट है बिल्कुल पा रहे हैं दोस्तों। हमने इसको अच्छी तरह से कनेक्ट कर लिया। अब ऊपर का ये जो हमारा रबड़ कनेक्टर था, हम इसको लगा लेते हैं। ये क्या करता है दोस्तों, वायर को इधर उधर मूव नहीं होने देता है, और वायर जो है बहुत ही अच्छी तरह से इसमें स्टेबल रहता है। देख पा रहे हैं आप, ये इधर से हमारा ये लग चुका है दोस्तों। अब हमको फटाफट से इसका कनेक्शन करना है। तो देखिए इस साइड हमारा माइनस वाला वायर है और इस साइड जो है प्लस वाला वायर है, तो हम इसको भी देख लेंगे। देखिए दोस्तों, इसमें इस साइड प्लस लिखा है और इस साइड माइनस लिखा हुआ है दोस्तों। तो हम इसी तरह से इसका कनेक्शन करेंगे, आप लोग देख पा रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको फटाफट से इस तरह से इसमें लगा लेंगे। पॉजिटिव और निगेटिव को ध्यान में रखते हुए, जिधर से पॉजिटिव और निगेटिव है उधर से ही हम इसको लगाएंगे, देख पा रहे हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो पॉजिटिव वाला वायर है इसको पॉजिटिव के साथ कनेक्ट कर लेंगे। आप लोग देख पा रहे हैं इधर से। कोई भी काम आप लोग करिए सोल्डरिंग का, तो सोल्डरिंग पेस्टर जरूर लगाइए, जिससे क्या होगा, सोल्डरिंग बहुत ही फिनिशिंग हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर सोल्डरिंग कर दे रहे हैं। माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, मैं पूरा नहीं दिखा पा रहा हूँ ट्यूबलाइट, लेकिन जितना कोशिश है उतना दिखा दे रहा हूँ दोस्तों। और स्टेप को बोलते जा रहा हूँ, अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा तो आप लोग स्टेप को सुन करके ये काम कर लीजिए दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरह से कर पाएंगे। देखिए इधर का पॉजिटिव वाले वायर का कनेक्शन हो गया। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, ये निगेटिव वाला वायर जो है इसको भी कनेक्ट कर देते हैं इसमें दोस्तों। देखिए सोल्डरिंग पेस्टर को लगा दिए। इसी तरह से हम क्या करेंगे, निगेटिव वाले टर्मिनल का भी कनेक्शन इसमें फटाफट कर देते हैं, देख सकते हैं। तो देखिए इधर से निगेटिव वाला भी वायर कनेक्ट हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, फाइनली इसको, इसके ऊपर का जो कवर है इसको, यानी डिफ्यूज़र जो बोला जाता है, एलईडी बल्ब में जो डिफ्यूज़र लगा रहता है,
इसको भी डिफ्यूज़र ही हम लोग कहते हैं। तो ऊपर से डिफ्यूज़र को इस तरह से इन कर देंगे, पैक कर देंगे। उसके बाद हम इसको फाइनल टेस्टिंग करेंगे दोस्तों। देखिए ये डिफ्यूज़र लग चुका है और इसके जो साइड का जो हमारा कनेक्टर था इसको भी हम लगा देते हैं। और ये देखिए बिल्कुल ही लग चुका है दोस्तों। और फाइनल टेस्टिंग आती है, यानी हम लोग का जो मेहनत है, अब यहाँ पर हमारा रंग लाएगा मेहनत कि हम लोग जो ने वर्क किया है वो सही हुआ है कि नहीं। देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, डायरेक्ट 220 वोल्ट ना देकर के सीरीज से एक बार इसको चेक करेंगे दोस्तों। तो देखिए हम इसको सीरीज लीड से इसमें एक बार AC इनपुट करते हैं, देख पा रहे हैं आप लोग। देखिए दोस्तों यहाँ पर इन करेंगे और देखिए हमारा ट्यूबलाइट जो बिल्कुल ही जल गया दोस्तों। बस लाइट ब्लिंकिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कैमरे में लाइट जो है ब्लिंकिंग करता हुआ दिखाई देता है। आप लोग देख सकते हैं एक बार और। देखिए दोस्तों कितना अच्छी तरह से जल गया, कितना अच्छा उजाला कर रहा है। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके, और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।